अब सवाल था कि आखिर ब्लूप वास्तव में है क्या। ब्लूप एक तेज आवाज थी जो कि पानी के नीचे से आ रही थी और ये निम्न आवृत्ति रेंज में था, जो कि हूबहू समुद्री वेल जैसा था। लेकिन चौंकाने वाली बात यह थी कि ये किसी भी समुद्री जीव की तुलना से बहुत तेज थी। अब पानी के नीचे बर्फ के टूटने से स्पष्ट नहीं होता, तो NOAA ने ज्वालामुखी एक्टिविटीज या फिर अंटार्कटिका ग्लेशियर्स भूकंप का माना। वो इसलिए कि उन्होंने पानी के नीचे लगाए एक माइक्रोफोन से बहुत बड़ा डाटा मिला था और रिकॉर्ड की गई आवाज़ों में एक तेज समुद्री आवाज़ मिली। अब सवाल था कि क्या कोई इतना बड़ा प्राणी हो सकता है जो कि ब्लूप जैसी आवाज़ कर सके। ब्लूप किसी जानवर से आया होता। इस तेज आवाज़ से देखे तो वो जीव किसी भी ब्लू व्हेल से बहुत बड़ा होगा। साथ ही भले ही कुछ शार्क और गहरे समुद्र के जीव रहस्यमय आवाज़ निकालते हो, लेकिन उनमें से कोई भी ब्लूप की शक्ति जैसे मेल नहीं खाता था। हालांकि महासागर बहुत बड़ा है और वैज्ञानिकों ने समुद्र को केवल 5% तक ही खोजा है आज तक, और हो सकता है कि समुद्र की गहराइयों में कुछ अनजान प्राणी रह रहे हो। अब भले ही इस रहस्यमय आवाज़ ब्लूप का पता नहीं चला हो, बट ये रहस्यमय आवाज़ ग्लोबल वार्मिंग या जलवायु परिवर्तन की ओर संकेत करता है। जैसे जैसे अंटार्कटिका का तट बदलता है, वैसे वैसे हिमखंडों की टूटने की और भी घटनाएं हो सकती है जिन्हें ब्लूप जैसी समुद्री आवाज़ों को उत्पन्न किया हो। ब्लूप 1997 अंटार्कटिका ओशन से सुनाई दी थी। इस आवाज को फिर से सुनने का कोई जिक्र नहीं किया। अब ये आवाज 1997 में ही सामने आई थी। हाँ, इसका कोई खुलासा नहीं हुआ कि कहाँ से आ रही थी और 1997 के बाद इसे दोबारा भी कहीं कभी नहीं सुना गया। अब ये एक रहस्यमय आवाज थी, बट कुछ वैज्ञानिक कहते हैं कि ये बड़े ग्लेशियर्स के टूटने और या फिर ओशियंस के नीचे कुछ एक्टिविटीज के कारण उत्पन्न हुई होगी। तो आखिर ये आवाज कहाँ से आ रही थी, इसका आज तक कोई पता नहीं चला और ये आज तक एक मिस्ट्री है। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब द एपिक शॉर्ट्स।